पे शादी तो नहीं कर यानी मैं हाले हेलो hola Carlos hola Carlos tu sama mensagem भाई वे तो सामने से खाना बहुत अच्छा होता है लेकिन आज साडे खाने दे बहुत ज्यादा मुहब्बत भी पावन क्योंकि जितने मेरे दोस्त आंदे पैन मेहमान रिश्तेदार खाने दे मुहब्बत लाजमी पावन लेंटर दीवार की प्राइस कमाल खाना पाता है ना उस लेंटर दीवार देख के इधर लेंटर कमाल टेस्ट है ना देना तक बंदा खावे उंगलियां चटन को दिल करे इतना हाथ सर ये कस्टर्ड तैयार करांगे आज तैयार नहीं रहा तो कुछ फ्रूट पावांगे अच्छा अच्छा मतलब कि तैयार होने